कैसे हो आप सभी मेरे भाई। मुझे सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। आज का जो हमारा टॉपिक है RS 200 के ऊपर है। सबसे पहले वो स्टार्ट नहीं होती है, लॉन्ग सेल्फ ले रही है स्टार्ट होने में। दूसरा, बाइक की 1.5 साल से सर्विस भी नहीं हुई है। तीसरा, बाइक के शॉकर भी ख़त्म पड़े हैं, बाइक की कंडीशन बिल्कुल डेड है और एक्सीडेंट भी हो रखी है। तो इस बाइक के अंदर हम नए जैसे जान डालेंगे, जैसे अभी हम शोरूम से कढ़वा कर लेके आए हैं। तो धीरे धीरे मैं आपको दिखाऊंगा, ये बाइक सारी रिपेयर होगी, सारा इंजन खोलेगा। तो अगर जो आपके पास भी RS है और आप देखना चाहते हैं RS के अंदर क्या क्या चीज़ें कैसे कैसे ठीक होती हैं स्टेप बाय स्टेप, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और लाइक करो। और आपके भाई को सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है आपकी। आप मुझे थोड़ा सा सपोर्ट करोगे तो उससे आपका क्या आ जाएगा, बट मुझे एक तो हौसला मिलता है और दूसरा मेरा चैनल भी ग्रो होएगा। तो मुझे आप सबकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अभी मेरा चैनल स्टार्टिंग से है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को ग्रो करवाओ, शेयर करो आगे से आगे। तो चलते हैं प्रॉब्लम के ऊपर, मैं आपको दिखाता हूँ। RS 200 यहाँ से ख़त्म। अभी ये सब टॉप पे ठीक करेंगे, इसके लगाएंगे। और ये इस कंडीशन में आई है। मैंने इसकी ये तो खोल ली है गद्दी। अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो ये मारते हैं हम पहला सेल्फ, स्टार्ट नहीं, दूसरा स्टार्ट। अब इसके इंजन के अंदर एक साउंड आ रही है, ध्यान से आप साउंड को सुनिए सारे। आई होप आपने साउंड सुन ली होगी। आपने देखा कितनी ज़्यादा साउंड आ रही है, कट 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 की। तो एक तो ये साउंड क्यों आ रही है, क्या ख़राब है इसके अंदर, वो देखेंगे हम और उसे रिपेयर करेंगे। और दूसरा, ये साउंड भी मैंने पहली बार सुनी है। अगर जो आपकी बाइक में भी साउंड ऐसी प्रॉब्लम है तो कमेंट करें, मैं आपका ज़रूर रिप्लाई दूंगा। मेरी इंस्टाग्राम आईडी पे मतलब रिप्लाई करें, ताकि यूट्यूब पे मतलब कमेंट देना मतलब बहुत सारे, कभी बार नोटिफिकेशन शोज भी नहीं होती, तो इतने सारे बंदों के आते हैं। इंस्टाग्राम पे करें, फॉलो करें, अपने भाई को सपोर्ट करें। मैं 101% आपको रिप्लाई दूंगा, ये मेरा प्रॉमिस है आपसे। मैं वीडियो के अंदर प्रॉमिस कर रहा हूँ आपसे। और मैंने हज़ारों प्लस बंदों का रिप्लाई भी दिया, उनके प्रॉब्लम्स भी सॉल्व करे हैं, और इंस्टाग्राम से कॉल करके, वीडियो कॉल करके। तो चलो चलते हैं, मैं पूरा का पूरा इंजन खोलता हूँ और आपको दिखाता हूँ क्या मसला गया बाइक के अंदर। बाइक को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अभी के अभी सब्सक्राइब ठोक दो, क्या होएगा, मुझे सपोर्ट मिलेगी और आपका भी तो फ़ायदा होएगा ना। आप भी तो जानोगे ना RS के साथ क्या क्या होता है, क्या क्या होता है अंदर। चलो चलते हैं। सबसे पहले मैं सारी टैंकी खोल लेता हूँ इसकी। और ये तो आपको पता ही है, हज़ारों लाखों वीडियो डाली है टैंकी कैसे खोलते हैं। उसके बाद आगे मिलते हैं। मैंने टैंकी खोल ली और ये भी खोल लिया टापा। तो इस आवाज़ का मेन पर्पस हमें पता चला, वो था ये देखिए, ये टाइमिंग चेन बिल्कुल अपने एंड पे, सारा एडजस्टर खुल चुका है, एंड पे आ चुकी है, वो देखो। और ये देखो, ये देखो, इसलिए आवाज़ आ रही थी। अब हमें टाइमिंग चेन भी डालेंगे और एडजस्टर। उसके बाद हमारा इस आवाज़ का इशू सॉल्व हो जाएगा। तो इसकी वजह से ये आवाज़ आ रही थी कड़कड़ कड़कड़ की, बड़ी तेज़। तो चलो, अब इसको खोलने के लिए हमें ये खोलना पड़ेगा, ये प्लग का ये खोलना पड़ेगा, और ये सारा पार्ट खोलना पड़ेगा। खोल के इसको लेते हैं। देख सकते हैं हमने ये खोल दिया है, ये टाइमिंग चेन। हम पहले इसको खोलेंगे, यहाँ पे इसको स्टॉप करके, और फिर यहाँ से इसको खोलेंगे एल की नट से, फिर इसे बाहर काट देंगे, फिर प्लग को बाहर काट देंगे, फिर इसको खोलेंगे और टाइमिंग को मिला के मैच करके ही खोलेंगे। और फिर न्यू टाइमिंग चेन ला के, देखो कितनी ढीली है, और इसे चेंज कर देंगे और न्यू टाइमिंग चेन डालेंगे। तो चलो अब शुरू करते हैं ये काम। अगर जो आपको प्रॉपर वीडियो सही हो, काम करते हुए कैसे कैसे करना है, तो मेरे को कमेंट में बताओ, तो मैं वो भी बनाऊँगा। उसके लिए फिर किसी की ज़रूरत पड़ती है ना, एक बंदे की। अब आपका भाई इतनी मेहनत कर रहा है कि अल्लाह, वीडियो भी बना रहा है, मोबाइल भी पकड़ रहा है, एक सब्सक्राइब और लाइक तो बनता ही है यार इतनी गर्मी में। बाकी आपके ऊपर, आपको कैसी लगी मेरी मेहनत। चलो करते हैं। आपको मैं दिखाना ये चाहता था। अब ये देखो, अब ये चैन कितनी ढीली होगी, ये देखो, ये देखो। बट जो हम नवी चैन लाएंगे ना, वो इतनी टाइट होगी, इतनी टाइट होगी, ये लगती थी इधर उधर कड़ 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 कड़। और कुछ लोग क्या करते हैं, इसी आवाज़ में चलाते रहते हैं। तो इससे क्या होगा, ये साइड में चैन बजेगी, यहाँ घिसना शुरू हो जाएगा, ये गरारियाँ हल्की हल्की, ये देखो, ये घिसनी शुरू हो जाएंगी। और अब मैंने ये एडजस्टर भी पीछे करा है, तो ये देखो, ये देखो कितना फ़र्क आ गया, देखो देखो चेन में। तो इसलिए अगर जो आप, ये बड़ी बाइक है, अगर जो आपको कुछ भी गड़बड़ लगती है, कोई भी आवाज़ आती है, तो उसको जल्दी से जल्दी ठीक करवा लीजिए। इन पे रिस्क नहीं लेना चाहिए। चलो अब आगे इस चैन को बाहर निकालते हैं, नवी चैन लेके इसमें डालते हैं और फिर स्टार्ट करके दिखाता हूँ आपको।
ये देख सकते हैं आप, ये मैं नवी चेन लेके आया हूँ। ये मेरे को पड़ी है 370 रुपये की। ओरिजिनल चेन है ये बजाज की। और ये है वो ख़राब चेन। ये देखो कैसे कट गई है, एकदम बिल्कुल कट गई है, बिल्कुल ख़राब डैमेज हो चुकी है। इवन इसके अंदर ये देखो, ध्यान से देखोगे तो आप इसके दांते कैसे घिस चुके हैं। ये देखो ये आइटम है, ये देखो चारों तरफ घिसा हुआ है प्रॉपर। ये देखो ये ख़त्म हो चुकी है पूरी। अब हम इसके अंदर ये नवी चेन फिट करेंगे। नवी चैन हमने फिट कर दिया। अभी ये नवी चैन देखो, ये बिल्कुल भी नहीं हिल रही है इतनी। ये देखो और वो यहाँ तक इतनी हिल रही थी, यहाँ तक हिल गई थी। और ये टाइमिंग के ऊपर टी का टॉप देखो, ये देखो ये टी नज़र आ रहा है तो उसका मतलब टॉप पे है। और ये देखो ये एरो इसके साथ बिल्कुल टॉप। ये टाइमिंग है बाइक की। अब इसको ऐसे सबको बंद करके टाइट कर देना यहाँ पे स्पार्क प्लग लगा के, और फिर स्टार्ट करके दिखाता हूँ। फाइनली सारा इंजन बंद हो चुका है। अब मैं आपको दिखाता हूँ डिफरेंस बंद होने के बाद। ये देखो कितना डिफरेंस आ रहा है इसमें। वो देखो पहले जहाँ टाइमिंग चेन उसके साथ जुड़ रही थी, अब वो बिल्कुल भी नहीं जुड़ रही है। वो टाइमिंग चेन अब बिल्कुल भी नहीं जुड़ रही है जो उसके साथ जुड़ रही थी। ये देखो कितना, वो एडजस्टर भी बिल्कुल पीछे है, टाइमिंग चेन भी बिल्कुल सीधी है। अब मैं इसको बंद कर दूंगा। फाइनली हमें काम करते हुए रात हो गई है। अब बाइक भी पूरी बंद हो गई है, देख सकते हो आप। अब मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ स्टार्ट करके। आवाज़ देखो बिल्कुल साइलेंट हो गया बाइक की, बिल्कुल साइलेंट, आवाज़ बिल्कुल बंद है। अब आप सारे के सारे अपने भाई को सपोर्ट करें, कृपया करके लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार। तुम्हारे लिए देखो मैं रात को भी वीडियो बना रहा हूँ, अकेला कर रहा हूँ। इतना तो बनता है, सब्सक्राइब से मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा। बाकी काम इस बाइक का बाद में करेंगे। अब देखो उसके बाद बिल्कुल साइलेंट हो गई है, 1 साल में स्टार्ट है। ऐसी और वीडियोज़ को देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए।